जब भी कोई छींकता है तो हम लोग चिरंजीवी, ब्लेस यू, शतंजीवी इस टाइप के वर्ड बोलते हैं, बट ऐसा बोलते क्यों हैं तो मैं आप लोगों को बता देता हूँ। बट चैनल को आप लोग ना लाइक और सब्सक्राइब जरूर कर दीजिए ताकि आप लोगों को इंटरेस्टिंग वीडियोस मिलते रहे। काम के वीडियोस भी बहुत सारे हैं इंग्लिश सीखने वाले लोगों के लिए या फिर गवर्नमेंट जॉब वालों के लिए, तो चैनल हमारा लाइक और सब्सक्राइब कर दीजिए। या फिर आपको अमेजिंग फैक्ट पसंद है तो भी, है ना। मैं आपको बताता हूँ ऐसा इसलिए है क्योंकि हमारा जो दिल की धड़कन है वो 1 सेकेंड के लिए छींकने के दौरान रुक जाता है, 1 मिली सेकेंड के लिए बल्कि, है ना, या फिर कई बार स्लो डाउन हो जाता है। ठीक है, ये कोई टेंशन वाली बात नहीं है, बट मेन रीज़न यही है कि हमारे दिल की धड़कनें छींकने के दौरान 1 सेकेंड के लिए रुक जाती हैं। ठीक है, लाइक और सब्सक्राइब कर दीजिए।